नमस्कार दोस्तों, आप सभी को स्वागत है हमारे जय श्रीम चैनल पर। आज हम बात कर रहे हैं एक कॉमन समस्या पर, जो आजकल काफ़ी लोग यह समस्या से परेशान हैं, खास करके बच्चों में। मैं बात कर रहा हूँ सर्दी, खांसी और बलगम जमा होना। बहुत ही सरल शब्द में जानेंगे इस वीडियो में कैसे रेकी भेजकर यह समस्या का हल पा सकते हैं। चलिए जानते हैं रेकी कहाँ भेजना है और कितनी देर भेजना है, ताकि यह समस्या से छुटकारा पा सकते हैं। दोस्तों, मेरा खुद का अनुभव है कि आप आपकी समस्या से संपूर्ण छुटकारा मिल सकता है, वो भी जड़ मूल से। रेकी क्या है? रेकी एक सकारात्मक ऊर्जा है जिससे हम हमारा या फिर किसी और का हीलिंग कर सकते हैं, या फिर कोई संकल्प पूरा कर सकते हैं। हम हमारा या फिर किसी और का नुकसान नहीं कर सकते हैं। सबसे पहले तो मैं मान के चलता हूँ कि आप कम से कम एक रेकी वन चैनल होंगे, और आपको पता ही होगा कि हमारे शरीर में 7 चक्र होते हैं। पहले एक ऐसी जगह चुनिए जहां पर आपको कोई डिस्टर्ब न करे। आसन ग्रहण करके उस पर आराम से बैठ जाइए। अपनी आंखों को बंद कर कर रेकी भेजने की आभार विधि करते हैं। अब हम जानते हैं कि सर्दी और बलगम मिटाने के लिए रेकी द्वारा हम अपना और किसी और का हीलिंग कैसे करेंगे और कौन से चक्र पर रेकी भेजेंगे। हमें 2 चक्र पर रेकी भेजनी है सर्दी और बलगम मिटाने के लिए। पहले है आज्ञा चक्र और दूसरा है स्वादिष्टान चक्र। कम से कम 20 मिनट प्रतिदिन आपको रेकी भेजनी है आपके आज्ञा चक्र और स्वादिष्टान चक्र पर। अब हम जानते हैं खांसी मिटाने के लिए रेकी द्वारा अपना हीलिंग कैसे करेंगे और कौन से चक्र पर रेकी भेजेंगे। हमें 2 चक्र पर रेकी भेजनी है खांसी मिटाने के लिए। पहले है थ्रोट चक्र और दूसरा है स्वादिष्टान चक्र। कम से कम 20 मिनट प्रतिदिन आपको रेकी भेजनी है आपके थ्रोट चक्र और स्वादिष्टान चक्र पर। यकीन मानिए दोस्तों, रेकी भेजकर आप अपनी यह समस्या का हल पा सकते हैं। फिर भी कोई समस्या हो तो आप मुझे मेल कीजिए। मैं कामना करता हूं कि रेकी के हीलिंग द्वारा आप, आपका और आपके प्रियजनों का स्वास्थ्य हमेशा के लिए स्वस्थ और निरोगी हो। धन्यवाद दोस्तों।